हेलो गाइस, सलाम अलैकुम। मेरा नाम फरहान और आप देख रहे हैं टेक्निकल फरहान चैनल। तो गाइस, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताया हूँ कि कैसे अब आप, जैसा कि आप अभी तक MP3 रिंगटोन लगाते थे, अब आप वीडियो रिंगटोन भी लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा ऐप ने तहलका मचा रखा है पूरे प्ले स्टोर पर। तो चलिए, सबसे पहले हम आपको कॉल करके इस ऐप का फीचर दिखा दें। जब कोई व्यक्ति आपको कॉल करेगा तो कैसे वीडियो रिंगटोन बजेगी। तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं। Incoming call from my. भाई मुझे इस ऐप का तो फीचर बड़ा गजब का लगा। और जब भी मेरा फ्रेंड मेरा मोबाइल देखता है वीडियो रिंगटोन, तो मुझसे ज़रूर पूछता है भाई कौन सा ऐप है, भाई मेरे को बता दो भाई। तो भाई मुझे तो बहुत धाकड़ ऐप लगा ये। तो अगर आपको भी ये वीडियो ऐप अच्छा लगा तो चलिए सबसे पहले चलते हैं हम प्ले स्टोर पर और यहाँ पर हम सर्च कर देते हैं वाइंग। तो यहाँ पर हमने सर्च कर दिया वाइंग वीडियो रिंगटोन। यहाँ पर इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप देख सकते हैं कि 4.5 रेटिंग मिल गई है। 1 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने इसे डाउनलोड कर रखा है। तो कितने ज़्यादा समझ सकते हैं आपके लोगों पर कितना ज़्यादा इसका विश्वास है इस ऐप पर है। तो यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हमारे सामने कुछ परमिशन मांगेगा, तो आप परमिशन कर दीजिएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पास कई तरह की कैटेगरी है। माई वीडियो, बॉलीवुड, पॉप म्यूज़िक, इंडो अरबिक, के पॉप, क्रिश्चियन, नाइजेरियन, पंजाबी, लैटिन, इस्लाम। यहाँ पर बहुत सारे कैटेगरी है। आप जिस भी कैटेगरी में चाहे चूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम एक यहाँ पर कैटेगरी चूज़ कर लेते हैं। तो जैसा कि मैं यहाँ पर एक कैटेगरी चूज़ कर ले रहा हूँ, नाइजेरियन सॉन्ग ले लेता हूँ। और इसको मुझे लगाना है, तो इसके लिए मैं तो इसके लिए सबसे पहले हम सेट वीडियो पे क्लिक करते हैं और टेस्ट कॉल पे यहाँ पे हम ट्रायल ले सकते हैं। तो इस तरह इसका फीचर होगा। और हम यहाँ से Anytime you call me, I am ready to answer. Wanna stand by you, feel like I am your. तो भाई लोग, तो आपको भी ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, ये ऐप का फीचर भी काफ़ी अच्छा लगा होगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरी के वीडियो रिंगटोन ऐप हैं जो कि अभी अभी नया लॉन्च हुआ है। तो बहुत कम ही लोगों के मोबाइल में आपने देखा होगा कि वीडियो रिंगटोन ऐप, जो कि काफ़ी कम लोगों ने इस ऐप के बारे में नहीं जानते हैं। बहुत कम ही लोग हैं जो जानते हैं इस ऐप के बारे में। तो यहाँ पर आप अभी अपने फ़ोन में 4 चाँद लगा सकते हैं इस वीडियो रिंगटोन ऐप के ज़रिए। तो जब भी आप अपने फ्रेंड के सामने इस तरह का ऐप शो कराएंगे, तो यकीन मानिए आपके फ्रेंड भी आपके सामने पूछ बैठेंगे भाई कौन सा ऐप यूज़ कर रहे हो। तो मेरे वीडियो